okay, let's start highlighting the face. But अभी फिलहाल मैंने highlighter नहीं लगाया है, but आप देख रहे हो कैसे ये part मेरा चमक रहा है. It is because ये part मेरा face से बाहर निकला हुआ है, तो उसके ऊपर directly light reflect होती है. So इसीलिए ये मेरा by default highlight कर रहा है. Similarly हम ये सारे points को highlight करके अपने basic features को आगे लेकर आते हैं और contour करके हम nice and chiseled अपने face को chiseled बना सकते हैं. So gold face को आप proper shape दे सकते हो contour करके, जो मैंने previous video में बनाया है. I'll link it right here, you can go and check. In this video we are going to highlight and bring the features forward. तो जो भी हमारे face के अच्छे features हैं हम उसको आगे लेकर आएंगे और उसको और enhance करेंगे. Now for highlight again I'm going to use my Sivanna palette जो मैंने contour के लिए use किया था. This is the contour color and these two are highlight colors. The brush that you require for highlight is usually very small brush. आपको बड़े brush की ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि आपको छोटी छोटी जगह पे highlight करना पड़ता है. तो highlight आप क्या क्या करते हो? सबसे पहले I'm going to just take this like that. और ये जो natural highlight आपको दिख रहा है मेरे face पे पड़ रहा है, मैं बस उसी को enhance करने वाली हूँ. तो basically मैं उसी के ऊपर अपना highlight लगा रही हूँ. As simple as that. अब आप देख सकते हो कि बिना light पड़े भी मेरा face इस तरफ already nice and highlighted दिख रहा है. देख रहे हो? अगर मैं light में ऐसे ऐसे कर रही हूँ तो मेरा face by default highlighted दिख रहा है, और अब sun rays की वजह से तो एकदम blinding highlight हो गया है. Let's do similar thing here. देख रहे हो आप? By default highlight यहाँ पर मेरे face पे दिख रहा है, उसी को हम enhance करेंगे by using a makeup. This is your highlight line, and that's how you do it. That's it. अगर आप बाकी YouTubers को देखोगे तो you will see that they use a lot of highlight. I'm not a highlight fan on my cheek, but I definitely love highlighting my nose because मुझे nose contour बहुत पसंद है. So we'll get to my favorite part, which is nose highlight. So आप अगर आप देख रहे हो तो मैंने nose को contour किया हुआ था पिछले video में, hence you see these brown lines right here. But it's all gonna fall in place when we use the highlight. So again, use this product. Now a lot of people do full nose contour. मुझे full nose contour की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मेरा nose का shape उस तरह का नहीं है. Different different nose shape के लिए आपको different different चीज़ें करनी पड़ती है. मेरा favorite, जो मेरा personal है, वो ये है कि मैं यहाँ पे highlight करूँ. दूसरा मैं यहाँ पे highlight करूँ. मुझे ये parts highlight करना बहुत पसंद है. And then when I know कि कोई कुछ भी product नहीं है, तो मैं ये brush को थोड़ा सा यहाँ पर इस तरह से slightly घुमा देती हूँ. Now as you can see मेरी nose all nice and narrow and chiseled दिखने लग गई है. To blend everything together, just use your finger, and that's about it. That's how you get a nose job. So this is my contoured nose. इस side पे मैं आपको मेरा normal face वाला nose दिखाऊंगी. The next part is about your lips and Cupid's bow. Now Cupid's bow is nothing but ये जो आपका upper line दिख रहा है lips का ये, और ये वाली line जो अभी नहीं दिख रही है वो immediately highlight में दिखने लगेगी. So सबसे पहले मैं इसको highlight करूँगी like that. छोटा सा ब्रश यूज़ करके, स्टिफ वाला ब्रश यूज़ करके इन लाइंस को एनहांस कर सकते हो लाइक दिस. ये छोटी छोटी चीज़ें मेकअप में बहुत ज़्यादा, जब आपका मेकअप पूरा हो जाता है तो ये छोटी छोटी चीज़ें एंड में बहुत ज़्यादा काम आती है. नाउ द अदर थिंग दैट यू कैन डू विद हाईलाइट इज, ये आप आईब्रोज देख रहे हो, अगर मैं वो ब्रश यूज़ करके यहाँ पर आईब्रो के एग्जैक्टली यहाँ पर ऊपर अगर मैं थोड़ा सा हाईलाइट कर देती हूँ ओनली ऑन दिस पार्ट, तो मेरे आईब्रोज इंस्टेंटली लिफ्टेड लगते हैं. सिमिलरली विल डू इट हियर एंड इंस्टेंटली आपका फेस लिफ्टेड एंड नाइस एंड ड्यूई लगता है. सो एज यू कैन सी एट द स्टार्ट ऑफ वीडियो मेरा फेस बहुत ही नॉर्मल लग रहा था, और अब मेरा फेस अचानक से नाइस एंड ड्यूई लग रहा है. ट्रस्ट मी, ये बहुत चिकना नहीं दिख रहा है, ये रियल लाइफ में बहुत अच्छा लगता है, और इससे फोटोग्राफी भी बहुत अच्छी होती है व्हेन यू क्लिक फोटोज. सो या दैट वाज ऑल अबाउट हाईलाइट. नाउ टू कंप्लीट योर फेस ऑल यू रिक्वायर इज ब्लश. ब्लश के ऊपर ऑब्वियसली मैं एक नया वीडियो नहीं बनाऊंगी बिकॉज दैट वुड बी स्टूपिड. सो यू कैन यूज एनी ब्लश दैट यू वॉन्ट एंड यूज अ नाइस पाउडर ब्रश और अ ब्लश ब्रश. एंड आपको हाईलाइट और कॉन्टोर के बीच में ब्लश लगाना है, या फिर आप यहाँ सामने लगा सकते हो. आजकल ट्रेंड है कि लोग यहाँ पर सामने लगाते हैं. दिस इज अ कोरियन वे ऑफ डूइंग मेकअप, सो वी आर ऑल्सो गोइंग टू डू द सेम. तो मैं ब्लश यहाँ पर लगाऊंगी
और उसको थोड़ा सा पीछे लेके जाओगी। जब आप ब्लश, हाईलाइट और कंटूर कर रहे हो, यूजुअली आई लाइक, मेरा पर्सनल फेवरेट है कि मैं पहले कंटूर करूँ, उसके बाद ब्लश करूँ, उसके बाद हाईलाइटर लगाऊँ। बट क्योंकि अभी मैंने बहुत ज़्यादा हाईलाइटर वैसे भी लगा दिया है, आई थॉट कि आई कैन पुट द ब्लश नाउ। सो एज यू कैन सी, मेरे ब्लश का पिगमेंटेशन बहुत ज़्यादा है। सो यूजिंग द ब्रश आई एम गोइंग टू स्टार्ट ब्लेंडिंग इट सो दैट इट लुक्स नाइस एंड नॉट लाइक अ जोकर। So yeah, that's how you do highlight and blush. Hope you are liking the video of my back to basic series. अगर आपको सारे episodes देखने हैं तो मैंने एक playlist बनाया हुआ है और उसको मैंने नीचे description box में link कर दिया है। आप please वहाँ जाइए, आपको सारे basics मिलेंगे, like how to put your foundation on, मैं कौन सा foundation use करती हूँ, कौन से तीन different methods है जिससे मैं foundation लगाती हूँ, how to do these eyebrows in under 2 minutes, how to get your lashes nice and cute। इससे पहले मैंने एक video बनाया था on how to contour और उसके बाद अभी मैंने ये continue किया on how to highlight। So this is how it is. And yeah, that's about it. So show me your love on Instagram and Facebook and come, let's be friends. और अगर आपको कोई video request है तो please मुझे in the comments बताइए, I'll do that for you guys. और अगर आपको ये series अच्छी लग रही है तो अपने friends के साथ share कीजिए so that everyone can know how to do it and everyone can look cool. Bye.